Hi, good morning everyone. Welcome to our new chapter 16, Fundamental Geometric Concepts. So in this Fundamental Geometric Concept, you will study first basic geometrical concept, angles, what are the types of angles, pair of angles, linear pair and vertically opposite angles, or how you represent angles in a straight line, and what are the transversals and angle formed by transversals, non-parallel lines, parallel lines and construction. So that is a part of this fundamental geometric concept. So here you will do first. So there is a some condition. So what are actually, why we need of this geometrical concept? If you look at this is a railway track. Okay, if you see on the railway track, these two lines never meet each other, but they looks like they will meet at point one point, but they go simultaneously in the straight line and not intersect or join with each other. So these line that move at a fixed distance opposite to other line, so we can say that these are the parallel lines. Okay, in this image, so these are the different pair of lines. Okay, so a line which intersect a pair of parallel lines is called a transversal. Like here, if this line is there, so if you look at this line, so this line meet at here and here also. So this between lines or distance between that line cut the two lines, different lines that are a fixed distance apart, so that we call it a transversal. Now under this, just quick review for that. Now what are the basic geometric concept? So under basic geometric concept, your first is your points like A, B, C. So these we call as a point. Point is an exact location in the space. Now you have to find like A point, B point, C point is particular lies and in the fixed position. So if you look at this point A, B, C, so this point has no size, length, breadth or thickness, just x, what is a single point. So next is the line segment. Line segment is the shortest distance between the two points, or I have these two points A and B. If I just like A and B, I join this point with the line, so that is a distance between A and B, and shortest distance between that from A to B, I can move in any other way. Like here, from I can go here, I can go here, I can here. So there is a many path between the two points. So if there is a straight shortest path between A to B, so that line, that distance is considered as your line segment. So how you represent the line, because these are the point, when you join two points, so that becomes the line. Okay, so how you represent this one, this will be represent AB. And this line means this AB line from A to B. If it is written BA, so that means line starting from B and reach till A. But how you represent the line, because these are the points, every time you can't say that AB, BA, AB, BA. So there is some common name of that line also. So a line is a segment extending infinitely both direction. If you extend this and this, if this is a line, if you extend from this point, like this arrow and this arrow, so then you can mark the line as L. Then you no need to write A to B, B to A, because A and B are the two points. One line can pass through these two points and move to infinite any direction. So this, when it move to like no limit, like infinite, अगर यहाँ से इसका कोई भी एंड नहीं होता, ये यहाँ से आगे स्ट्रेट जा रही है यहाँ से, तो ये जो ए बी है यहाँ से जो स्ट्रेट जा रही है, तो इसको मैंने एक नाम दे दिया एल का. तो एल के ऊपर दो पॉइंट्स हैं ए बी, और ए बी एक अनदर लाइन सेगमेंट, इसको हम बोलेंगे लाइन सेगमेंट, ए बी को लाइन सेगमेंट. और पूरी की पूरी ये जो एरोज है, टू एरोज का मतलब है कि ये दोनों साइड से एक्सटेंड हो सकती है, सो दैट इज़ अ लाइन एल. और आती है रे,
रे भी एक लाइन जैसी होती है, बट रे और लाइन में ये डिफरेंस होता है कि रे का एक स्टार्टिंग इनिशियल पॉइंट तो होता है पर उसका एंड पॉइंट नहीं होता, वो किसी पॉइंट तक भी जा सकती है, इनफाइनाइट तक, नो एंड पॉइंट, मतलब उसका कोई नो एंड पॉइंट नहीं होता। तो अगर उसके ऊपर दो पॉइंट्स हैं तो हम ए बी उसका लाइन सेगमेंट, पार्ट ऑफ द रे, पार्ट ऑफ द लाइन, ए बी एक लाइन एल है उसका पार्ट है, इसी तरह से ए बी एक रे है, रे का मतलब है कि उसका स्टार्टिंग पॉइंट तो पता है एंड पॉइंट नहीं पता, तो उसके ऊपर कोई दो पॉइंट है ए बी, सो दैट इज कंसिडर एज योर लाइन सेगमेंट। अब नाउ व्हाट इज अ प्लेन, सो दिस इफ यू लुक एट दिस इज अ प्लेन, जब आप कोई एक्सपेरिमेंट करते हो, कोई एक्सपेरिमेंट में आपने कुछ पॉइंट्स मार्क कर दिए, मतलब आपका एक्सपेरिमेंट का एरिया फिक्स्ड हो गया, इतना फिक्स हो गया एक्सपेरिमेंट का एरिया, ओके, तो इस ये जो आपका एक्सपेरिमेंट का एरिया फिक्स हुआ है इसको हम बोलते हैं प्लेन, कि ये मेरा एक एक्सपेरिमेंटल एरिया है जहाँ पे मैंने अपना एक्सपेरिमेंट करना है, लाइंस ड्रॉ करनी है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइन ड्रॉ करनी है, लाइंस को आइडेंटिफाई करना है, ओके। अब मैथ्स में हम प्लेन को बार बार तो ऐसे नहीं बोल सकते कि हाँ ये एक्सपेरिमेंट है, ये है, सो वी कैन सी इन दैट वे इज अ प्लेन इज अ फ्लैट टू डायमेंशनल, सर टू डायमेंशनल मीन्स जिसमें से लेंथ ब्रेथ होती है, हाइट नहीं होती, ओके, एक ऐसा एरिया जिसमें लेंथ ब्रेथ होती है जो उसके सरफेस को आप किसी भी एंड तक एक्सटेंड कर सकते हो, ओके, तो जहाँ पे सब लेंथ ब्रेथ ही शो होती है और बाउंड्रीज को एक्सटेंड कर सकते हो, सो दैट इज कंसिडर एज योर प्लेन इन अ मैथ्स। नेक्स्ट इज एक प्लेन में जब आपने एक्सपेरिमेंट करना है डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइन्स का तो आप कैसे कर सकते हो, अगर आपके पास एक पॉइंट है प्लेन में तो अगर आपने उसमें से लाइंस पास ऑन करनी है तो एक पॉइंट में से इनफाइनाइट नंबर ऑफ लाइंस पास ऑन होती, कोई एंड नहीं होता, देयर इज अ नंबर ऑफ लाइंस यू कैन पास थ्रू दिस वन पॉइंट, बट इफ देयर आर टू पॉइंट्स ओनली वन कैन लाइन पास थ्रू दीज टू पॉइंट्स, बट अगर दो लाइंस आपस में कट करेंगी, यहाँ पे जैसे दो लाइंस है आपस में कट करिए, एक सिंगल पॉइंट है जीरो, सॉरी ओ, हमने इसका नाम दिया ओ, तो ये जो है एक लाइन ये जा रही है L, एक लाइन M जा रही है, अगर एक पॉइंट पे कट कर रही है इसको हम पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी बोलते हैं, दैट इज़ अ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, और वी कैन से दैट टू लाइंस इन अ प्लेन आइदर इंटरसेक्ट एट अ पॉइंट और दे आर पैरेलल टू ईच अदर, अगर दो लाइन है एक प्लेन में दो ही तरह से एक्ट करेंगी, या तो वो एक दूसरे को कट करेंगी या वो एक दूसरे को कट नहीं करेंगी, अगर वो किसी पे कट करेंगी तो उसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, अगर वो कट नहीं करती यही दोनों लाइंस, जैसे अभी रेलवे ट्रैक का बताया था, तो दो लाइन अगर प्लेन में कट नहीं करती उनके बीच का डिस्टेंस फिक्स होता है और वो कंटिन्यूसली जा रही है कहीं पर भी वो मीट नहीं कर रही, तो उसको हम बोलते हैं पैरेलल लाइंस, ये आ गई पैरेलल लाइंस और ये होती है इंटरसेक्टिंग लाइंस, इंटरसेक्टिंग लाइंस, क्योंकि कोई भी दो लाइंस है अगर आप उसको प्लेन में अपने एक्सपेरिमेंट एरिया में प्रेजेंट करोगे तो दो तरह से प्रेजेंट होगा, या तो वो एक दूसरे को कट करेंगे या वो कट नहीं करेंगी, दो ही ऑप्शंस होती हैं। अब है नेक्स्ट है कोलिनियर एंड नॉन कोलिनियर पॉइंट्स, कोलिनियर पॉइंट्स का मतलब है एक ही लाइन पे अगर सारे पॉइंट्स लाई कर जाएं, एक स्ट्रेट लाइन जा रही है अगर उसके ऊपर सारे पॉइंट्स लाई कर जाएं उसको बोलते हैं कोलिनियर पॉइंट्स, और नॉन कोलिनियर पॉइंट्स होते हैं जैसे डिफरेंट, वो उनमें से जो एक ही लाइन में से पास ऑन नहीं हो सकते हम उसको नॉन कोलिनियर पॉइंट्स बोलते हैं। अब जैसे यहाँ पे आपकी फर्स्ट फिगर है, यहाँ पे ए बी सी डी एक स्ट्रेट लाइन है, तो अगर मैं एक लाइन पास ऑन करूँ तो एक लाइन इन चारों पॉइंट से पास ऑन हो सकती है, थ्री और मोर पॉइंट दैट लाइन इन अ प्लेन, ये एक प्लेन है, थ्री और मोर पॉइंट्स दैट लाई ऑन अ प्लेन इन अ स्ट्रेट लाइन आर कॉल्ड कोलिनियर पॉइंट्स, एक स्ट्रेट लाइन पे अगर सारे पॉइंट्स आ जाएं तो उनको हम कोलिनियर पॉइंट्स बोलेंगे, ए बी सी डी को हम कोलिनियर पॉइंट्स बोलेंगे, जैसे ये एक लाइन है इसमें से पास ऑन हो रही है। अब यहाँ से देखो क्यू पी आर एस फोर डिफरेंट पॉइंट्स है, अगर आप इनमें से एक लाइन पास ऑन भी करना चाहो तो वो क्यू पी से निकलेगी या पी एस से निकलेगी या क्यू आर से निकलेगी या आर एस से निकलेगी, तो इस तरह से थ्री डिफरेंट लाइन्स बन जाती हैं, तो इनको बोलते हैं इन पॉइंट्स को जो एक ही लाइन में से पास ऑन नहीं करते तो ये बन जाते हैं नॉन कोलिनियर पॉइंट्स। नेक्स्ट है कॉन्करेंट लाइन्स, कॉन्करेंट लाइन्स का मतलब है कि बहुत सारी लाइन्स हैं वो एक ही पॉइंट पर कट कर रही हैं, ये बहुत सारी लाइंस हैं एक ही पॉइंट से पास ऑन हो रही हैं, तो इनको हम बोलते हैं कॉन्करेंट लाइंस।
two or more lines in a plane intersecting each other at a common point all called contour lines. अगर एक प्लेन में आपके एक्सपेरिमेंट एरिया प्लेन में बहुत सारी लाइन्स हैं उनका एक ही पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है उसको हम बोलते हैं कॉन्क्रीट लाइन्स. नेक्स्ट है आपका पैरेलल लाइन्स. पैरेलल लाइन्स एक्चुअली टाइप्स ऑफ लाइन्स, मेरे पास डिफरेंट टाइप ऑफ लाइन्स होती हैं. लाइन को अलग अलग तरह से डिफाइन करते हैं. एक है पैरेलल लाइन्स, इंटरसेक्टिंग लाइन या परपेंडिकुलर लाइन्स. क्योंकि अभी जैसे मैंने बताया था कि लाइन को अगर आपके पास बहुत सारी लाइन्स हैं अगर आपने अपने एक्सपेरिमेंट एरिया में रिप्रेजेंट करना है तो उन लाइन्स को दो तरीके से प्रेजेंट किया जाता है. या तो वो कट करेंगी या वो नहीं कट करेंगी. अब कट करने की भी दो कंडीशंस हैं. कट करने की दो कंडीशन है, या तो इस तरह से पेयर ऑफ इंटरसेक्शन होगा या उनका जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट होगा बीच में 90 डिग्री का एंगल बनेगा. इन दोनों को हम बोलते हैं परपेंडिकुलर लाइंस, जो आपस में कट करने पर 90 डिग्री का एंगल बनाती हैं. और जो 90 डिग्री का एंगल नहीं बनाती उनको जस्ट हम इंटरसेक्टिंग लाइन से ही प्रेजेंट कर देते हैं. पैरेलल लाइंस वो है उनके बीच का डिस्टेंस सेम होता है. ये देखो दो लाइन्स हैं एल एंड एम, डिस्टेंस बिटवीन देम इज रिमेन सेम. आई ऑलरेडी टोल यू बिफोर व्हेन टू पैरेलल लाइन्स इज कंसिडर एज दे आर मूविंग पैरेलली टू ईच अदर बट डिस्टेंस बिटवीन टू लाइन्स इज ऑलवेज फिक्स्ड. तो अगर उसमें थोड़ा सा भी कम ज़्यादा हुआ तो किसी ना किसी पॉइंट पर जाके वो इंटरसेक्ट कर लेंगी. पर उनके बीच का अगर डिस्टेंस सेम होगा तो उनका कोई चांस नहीं है वो किसी पॉइंट पर जाके मीट करें. द लाइन्स दैट आर ऑलवेज एट द सेम डिस्टेंस फ्रॉम ईच अदर लाइन्स डू नॉट मीट आर कॉल्ड पैरेलल लाइन्स. लाइन दैट मीट और क्रॉस ईच अदर एट अ पॉइंट आर कॉल्ड इंटरसेक्टिंग लाइन्स. एंड लाइन्स दैट इंटरसेक्ट एट राइट एंगल आर कॉल्ड परपेंडिकुलर लाइन्स. दीज आर द three types of lines. Now next is bisector of a line segment. Bisector of a line segment means एक line को two equal parts में cut कर देना. A line is called the bisector of a line if it divides the line segment into two equal parts. जैसे यहाँ पर एक line है तो वो line किसी भी form में जा सकती है. जैसे आप अगर आप scale से pencil से draw करते हो, एक line draw करते हो, जैसे आपने एक line draw की तो वहाँ पर आपने एक middle, exactly middle में एक point लगा दिया. okay, अगर उस point से कोई line pass on कर रही है तो ये अगर आपने जैसे ए बी लाइन है अगर एक मिडल पॉइंट में मार्क कर दिया बिल्कुल एग्जैक्टली स्केल से मेजर करके उसको क्या हम बोलते हैं मिड पॉइंट या बाइसेक्टर. मिड मतलब बाइसेक्ट, बाइसेक्ट का मतलब डिवाइड करना. तो ये पॉइंट का मतलब है कि ओ ए बी को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है. पर अगर इसी पॉइंट में से मिड पॉइंट में से अगर एक लाइन पास ऑन कर जाए तो उस लाइन को हम बोलते हैं बाइसेक्टर ऑफ लाइन दैट इज लाइन बाइसेक्टर. सिंपल फॉर्म में हम लाइन बाइसेक्टर ही बोलते हैं. लाइन बाइसेक्टर ऑफ लाइन ए बी कि ए बी का एक्स वाई एक लाइन बाइसेक्टर है. ओके, जो ए बी को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है तो लाइन इज कॉल्ड द बाइसेक्टर ऑफ लाइन सेगमेंट. इस दिस लाइन एक्स वाई इज कॉल्ड द बाइसेक्टर ऑफ लाइन ए बी और इन सच वे दैट डिस्टेंस बिटवीन ओ एंड ओ बी इज सेम. कि एक्स वाई ए बी लाइन सेगमेंट का बाइसेक्टर, क्योंकि वो लाइन का नाम क्या बन जाता है बाइसेक्टर. तो अगर मिड पॉइंट हो तो बाइसेक्टर पॉइंट बन गया. अगर उसी पॉइंट में से एक लाइन पास ऑन की तो इसको हम बोलते हैं बाइसेक्टर लाइन ऑफ लाइन सेगमेंट ए बी कि ए बी का बाइसेक्टर एक्स वाई लाइन है जो इसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है. नेक्स्ट इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ लाइन सेगमेंट. परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब है कि लाइन को दो इक्वल पार्ट्स में भी डिवाइड कर रहा है बट एग्जैक्टली उसके ऊपर 90 डिग्री का एंगल बना रहा है. इस तरह से जैसे मान लो ए बी है, यहाँ पे एक मिड पॉइंट है क्योंकि यहाँ पे अभी मैंने बोला था जैसे ए बी आपने एक लाइन ड्रॉ की तो यहाँ पे एक मिड पॉइंट आपने मार्क कर दिया. तो जैसे ही आपने यहाँ पे मिड पॉइंट मार्क किया तो इस मिड पॉइंट का मतलब है ये बाइसेक्टर पॉइंट है. तो अगर इसमें से एक लाइन, अब लाइन भी दो तरह से निकलेगी, या तो वो थोड़ा स्लांट होके निकलेगी या वो सीधा 90 डिग्री का एंगल बनाएगी क्योंकि एक लाइन बहुत वे से पास ऑन कर सकती है पॉइंट्स में से. तो अगर तो यहाँ से पास ऑन करेगी तो हम सीधा इसको मेन बोलेंगे लाइन बाय सेक्टर. ओके, पर अगर एक लाइन जो उसी मिड पॉइंट से पास ऑन कर रही है बिल्कुल स्ट्रेट और 90 डिग्री का एंगल बना रही है तो इस लाइन को हम पी क्यू को बोलेंगे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर. ये वाले एक्स लाइन को परपेंडिकुलर बाइसेक्टर नहीं बोलेंगे क्योंकि ये यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल नहीं बना रही. जो लाइन ए बी को मिड ए बी के मिड पॉइंट से पास ऑन करे
बट साथ में एंगल भी 90 डिग्री का बनाए, एकदम स्ट्रेट लाइन हो, उसको हम बोलते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। पी क्यू इज कॉल्ड द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एंड एक्स वाई इज कॉल्ड द बाइसेक्टर ऑफ द लाइन। नाउ हियर योर 16.1 एक्सरसाइज, हाउ यू विल सॉल्व दैट वन, यू हैव टू गिव द आंसर ऑफ सम क्वेश्चंस इन दिस। सो हियर हाउ मेनी पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन कैन अ पेयर ऑफ इंटरसेक्टिंग लाइन्स हैव। अगर आपके पास बहुत सारी लाइन इंटरसेक्ट कर रही है तो कौन कितने पॉइंट्स पे वो कट करेंगी, वो सिर्फ एक सिंगल पॉइंट पे कट करेंगी। इफ़ टू लाइन्स हैव द सेम डिस्टेंस बिटवीन देम, अगर दो लाइन के बीच में डिस्टेंस सेम है तो उनको हम बोलेंगे पैरेलल लाइन्स। अगर थ्री लाइन्स इंटरसेक्ट ईच अदर एट डिफरेंट पॉइंट्स, अगर तीन लाइन्स अलग अलग पॉइंट पे कट कर रही हैं, हाउ मेनी पेयर ऑफ इंटरसेक्शन डू दे हैव। थ्री लाइन्स इंटरसेक्ट ईच अदर एट डिफरेंट पॉइंट्स का मतलब है कि जैसे अगर एक लाइन यहाँ से जा रही है, एक लाइन यहाँ से जा रही है, एक ने यहाँ से कट कर दिया, ओके, एक ने यहाँ से कट कर दिया, ओके। अब यहाँ पे एक लाइन के ऊपर दो लाइन अलग अलग पॉइंट पे कट कर रही है और यहाँ पे इस लाइन के ऊपर भी दो अलग अलग पॉइंट पे कट कर रही है, तो यहाँ पे हाउ मेनी पॉइंट्स ऑफ इंटरसेक्शन डू दे हैव। तो टोटल अगर हम काउंट करें तो उनके टोटल इंटरसेक्टिंग पॉइंट थ्री ही होंगे। नेक्स्ट इज फिलिंग फिलिप्स, अ डैश हैज अ इनिशियल बट नो एंड। ऐसी कौन सी लाइन है जिसका इनिशियल पॉइंट होता है एंड नहीं होता। अरे लाइन दैट मेक्स राइट एंगल एट द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, अगर एक लाइन आपस में कट कर रही है, कट करने पर राइट एंगल बनाई, 90 डिग्री का एंगल बनाए, उनको बोलते हैं परपेंडिकुलर लाइंस। लाइन कैन बी ड्रॉन पासिंग थ्रू टू गिवन पॉइंट्स, अगर दो पॉइंट से एक लाइन पास ऑन कर रही है, कौन सी लाइन पास ऑन कर सकती है, वन। बट अगर बहुत सारी लाइन्स हैं एक पॉइंट से पास ऑन करेंगी उसको, डैश नंबर ऑफ लाइन्स कैन बी ड्रॉन फ्रॉम अ पॉइंट, एक पॉइंट से लिमिटलेस तक हम लाइन्स ड्रॉ कर सकते हैं। ड्रॉ आर डायरेक्टेड एंड राइट द टर्म्स फॉर ईच ऑफ द फॉलोइंग, जैसे आपको ये लाइन ड्रॉ करनी है, अ पेयर ऑफ लाइन पी क्यू एंड आर एस इंटरसेक्ट एट ओ, तो यहाँ से आपने पी क्यू ड्रॉ की, आर एस ड्रॉ की और इंटरसेक्टिंग पॉइंट ओ मैंशन कर दिया, सिर्फ आपको ड्रॉ करना है। नेक्स्ट इज अ लाइन पी क्यू, यहाँ पे एरो का मतलब है कि दोनों वे से ये ओपन है, यहाँ पे जैसे ऊपर दोनों वे से एरो का मतलब है कि एक लाइन जा रही है उसके ऊपर पी क्यू कोई दो पॉइंट्स है, एक लाइन सेगमेंट जो दोनों तरफ से आप एक्सटेंड कर सकते हो। इसी तरह से एक ए बी लाइन है तो आपको पैरेलल ड्रॉ करना है। लेस सम ऑफ रियल एग्जाम्पल्स ऑफ द, आपकी डे टू डे लाइफ में आप लाइन सेगमेंट कहाँ कहाँ पे देखते हो, जैसे लेंथ ऑफ द पेंसिल, जैसे ये आपकी लेंथ ऑफ द पेंसिल है, तो जो आपके स्ट्रेट लाइन्स हैं ये भी आपकी लाइन सेगमेंट के अंडर आ गई। पैरेलल लाइन्स में आपके रेलवे ट्रैक्स आ जाते हैं, इंटरसेक्टिंग लाइन में जो आपके घरों में सीजर्स हैं जिससे आप कटिंग करते हो, तो वो भी आपका इंटरसेक्टिंग लाइन की कैटेगरी में आ जाता है। हाउ मेनी लाइन्स कैन बी ड्रॉ थ्रू टू पॉइंट्स, वन। थ्री कोलिनियर पॉइंट्स, कोलिनियर पॉइंट्स एक ही लाइन, सभी पॉइंट्स एक ही लाइन से पास ऑन करते हैं, वन। वन पॉइंट से आप इनफाइनाइट मैनी लाइन्स ड्रॉ कर सकते हो। थ्री नॉन कोलिनियर पॉइंट्स से अलग अलग पोजीशन पे अगर थ्री पॉइंट्स है तो वो एक लाइन से पास ऑन नहीं हो सकते, तो उनमें कोई भी लाइन ड्रॉ नहीं होगी। अब जैसे आपका सिक्स क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको ऑलरेडी यहाँ पे फिगर दी गई है, आपने फिगर को देख के आंसर बताना है। यहाँ पे बोला नेम अ लाइन ए सी इन अदर वे, जैसे ये ए, पहले तो आपने देखना है किस लाइन के ऊपर ए सी मार्क कर रहा है, तो ए सी लाइन को हम एक और भी नाम दे सकते हैं, तो हम देखेंगे और कौन सा पॉइंट लाई कर रहा है, ई। ई भी ए सी के ऊपर ही लाई कर रहा है, तो हम ए सी को ए ई भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट है नेम टू डिफरेंट लाइन्स कंटेनिंग पॉइंट बी, बी को जो टच कर रही हैं कौन कौन सी दो लाइन्स हैं, जो एक ए डी है, ओके, और ये एफ पी है। बी पॉइंट पे दो लाइन्स कट कर रही हैं, ए डी एंड एफ पी। नेम टू डिफरेंट लाइन्स कंटेनिंग पॉइंट बी, दो लाइन्स के नाम लिखने हैं जिसमें बी पॉइंट आता है, इट मीन्स बी इंटरसेक्टिंग पॉइंट है। हाउ मेनी लाइन्स हैव अ कॉमन पॉइंट सी, अब सी पॉइंट्स पे कौन सी लाइन कट कर रही हैं, एक आपकी कर रही है ए ई, बी एफ और सी डी, थ्री लाइन्स कट कर रही हैं। नेम टू पॉइंट्स थ्रू विच थ्री लाइन्स आर पासिंग, ऐसे दो पॉइंट्स का नाम बताओ जिसमें से थ्री लाइन पास ऑन कर रही हैं, एक सी डी, ये तो खुद में अपने आप में भी लाइन होगी, एक आपका सी पॉइंट हो गया, ये वाली लाइन एफ पी, ए ई और सी डी, ये पास ऑन कर रही है। डी पॉइंट्स को भी चेक करोगे, इसमें से ए डी, सी डी और ई डी, ये थ्री लाइन्स आपकी पास ऑन कर रही हैं। थैंक यू, हैव अ नाइस।